बहुत सारे लोग मर गए थे, ठीक है। आपको पहले आपको पता होगा कि पहले दौर में बेटा एकदम से वबाई अमराज एकदम से फैल जाते थे और पूरी जो है वो एक नस्ल ही तकरीबन तबाह हो जाती थी, विच कैरीड ऑफ ग्रेट लायरिकल पोएट ऑफ हिज लाइफ लॉरा, जिसकी वजह से एक ग्रेट पोएट ऑफ लाइफ लायरिकल लव ऑफ हिज लाइफ लॉरा जो है वो भी मतलब उसकी भी डेथ हो गई। द बल्क ऑफ हिज पोएट्री इज एड्रेस्ड ऑन एन आइडियलाइज्ड लॉरा, इट इज बोथ एन आउटग्रोथ ऑफ मेडिवल ट्रेडिशंस ऑफ सो कॉल्ड पोएट्री लव, इसमें ज्यादातर पोएट्री लव की बात हुई है, एंड समथिंग दैट हर्कन्स बैक टू द लायरिक पोएट्री ऑफ द एंशिएंट वर्ल्ड। पेट्रार्च हैज बीन कंसीडर्ड इन मेनी वेज टू बी द लिटरेरी फादर ऑफ इटालियन रेनेसांस, ठीक है, वो जो है इसको फादर ऑफ इटालियन रेनेसांस कहा जाता था। एज गियोटो वाज इट्स आर्टिस्टिक फादर, ही स्पेंट मेनी इयर्स ऑफ हिज लाइफ रिकवरिंग एंड कलेक्टिंग द वर्क्स ऑफ एंशिएंट लैटिन ऑथर्स both the poets and Cicero. आगे चलते हैं। Perhaps the finest third slide है। Perhaps the finest Petrarch work are his sonnets. ठीक है, Petrarch ने जो main काम किया वो sonnets है। Sonnets की भी आगे हम definition पढ़ लेंगे अभी। Which appear in a collection called simply the rhyme. Sorry, two syllables. It's Italian. ये बेटा सारी Italian में poem लिखेंगे। Slide number 4 का चलिएगा। Because Italian is a language extremely rich in rhyming possibilities, ठीक है, उसमें Italian एक ऐसी language थी जिसमें rhyming possibilities बहुत ज्यादा थी, यानी कि उसमें rhymic words बहुत ज्यादा थे। This is not especially hard to achieve. You will note the repetition of common and sound, especially in a या a sound भी इसको कहते हैं। That this allows here. English on the other hand is very rhyme poor language and bringing the sonnet form into English was a constant challenge for the poets who took it up. Variant forms of the sonnet appeared almost immediately, but the best known was surely the Shakespearean sonnet. The difference in structure was also reflected in the content of Shakespearean sonnet, which tends to break between the body and the last two lines, rather than between the octave and cessate. Nevertheless, this was a long time in coming, and poets did not in fact abandon other options for some time. Aage chalte hain. Wyatt and Surrey translate Petrarch sonnets. Wyatt and Surrey ne actually Petrarch ko follow kiya tha, iski jo sonnets hai na unko isne translate kiya tha. Abhi jitni bhi hum inki sonnets padhenge, chahe wo Wyatt ki hain chahe wo Surrey ki hain, wo sab inhone Petrarch ki sonnets ko translate kiya hai English. Following is of sonnets of Petrarch number 140, which found favor with two rough contemporaries during the reign of Henry VIII. ठीक है, ये जो है Henry VIII के दौर में ही White and Surrey जो है इनकी poetry start हुई थी। I have placed alongside it a literal but rather boring and unpoetic translation. Both White and Surrey were courtiers of some prominence. ठीक है, White और Surrey both जो है वो कुछ कोर्टियर्स थे, एंड देयर फेस इलस्ट्रेट द प्रीकेरियसनेस ऑफ लाइफ अंडर हेनरी। ऑफ द टू वाइट वाज कांस्टेंटली इन ट्रबल एंड मे हैव बीन इंप्लिकेटेड इन द प्रॉब्लम्स विद हेनरी सेकंड वाइफ एन बोलाइन। हेनरी की दूसरी बीवी थी एन बोलाइन, और हेनरी हॉवर्ड द सन ऑफ ड्यूक ऑफ नॉरफॉक हु वाज थॉमस मोर फॉर्मली एली वाज एग्जीक्यूटेड एट अ वेरी यंग एज मेयर डेज बिफोर हेनरी डेथ on a charge of treason. Henry को जो है Henry Howard को जो कि Duke था, वजीर था of Norfolk, उसको जो है मैंने आपको बताया था इन सारों को Henry को भी और White को भी जो है execute कर दिया गया था, निकाल दिया गया था charge of treason में, क्योंकि इसका कहा जाता था कि जो Anne Boleyn है she was beloved of him, ठीक है, और Anne Boleyn की शादी हो गई थी हेनरी एट के साथ, ठीक है। आगे चलते हैं। अब ये अ लिटिल एंड क्रॉस ट्रांसलेशन, या क्रॉस लिखा वैसे क्रॉस ट्रांसलेशन है, ये जो आपको लेफ्ट साइड पे नजर आ रही है ये पेट्रार्च ने जो लैटिन सॉरी इटालियन में लिखी हुई है, और जो राइट साइड पे है दैट इज द ट्रांसलेशन बाय वाइट, ठीक है, आई थिंक सरे ने लिखी है, या वाइट love who lives and truth in my thought and holds its chief seat in my heart, ठीक है, ये वाइट या सरे की कोई एक पोएम है, आई थिंक ये सरे की लग रही है मुझे।
अच्छा आगे चलते हैं. Now consider White and Howard's translation. अब White और Howard की, Howard कौन है? Henry Howard की बात हो रही है. उसकी translations देखते हैं. Left side पे ये Sir Thomas White है, right side पे ये Henry Howard है. ठीक है, वही पिछली जो poem थी वो Henry Howard की थी और पीछे जो है वो actually वो पेट्रियार्च की poem थी. अब ये जो ये दोनों बेटा poems आपके syllabus में included है. The long love that in my thought harbor. और हेनरी हॉवर्ड अर्ल ऑफ सरे लव दैट डॉट राइन एंड लिव इन माय थॉट. ये दोनों पोएम्स आपके सिलेबस में और ये दोनों पेट्रियार्च की जो अभी पीछे हमने इटालियन पोएट पढ़ी है ये उन दोनों का जिसे कहना चाहिए एक ट्रांसलेशन है. ठीक है, दोनों ही लव पोएम्स हैं और ये फिर जब हम इंशाल्लाह मैं आपको टेक्स्ट पढ़ाऊंगी तो पहली पोएम इंशाल्लाह सर वाइट की थॉमस वाइट की यही होगी द लॉन्ग लव दैट इन माय थॉट डॉट हॉवर्ड. नेक्स्ट पे चलते हैं सर थॉमस वाइट. ठीक है, अब वो क्या कह रहे हैं इस द लॉन्ग लव दैट इन माय थॉट डॉट हार्बर एंड इन माय हार्ट. स्लाइड नंबर 8 है बेटा. माय हार्ट डॉट कीप हियर रेजिडेंस इनटू माय फेस प्रेजेंट विद बोल्ड प्रीटेंस एंड देयर एनकैम्पथ स्प्रेडिंग हिज बैनर शी दैट मी लर्न टू लव एंड सफर एंड विल दैट माय ट्रस्ट एंड दस नेग्लिजेंस be rhymed by reason, shame and reverence with his hardiness take a pleasure. With all unto the heart forest of please. ठीक है, ये सारा इसका टेक्स्ट है. इस तरफ देख लेते हैं कि इसने थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन किया कि इसके अंदर है क्या. स्प्रेडिंग हिज बैनर का मतलब है रेजिंग द फ्लैग, टेकिंग अप अ पोजीशन फॉर बैटल एंड फिगरेटिव ब्लशिंग. ये जब मैं आपको पढ़ाऊंगी इसका तो फिर मैं बी राइंड यहाँ पे लिखा हुआ है बी राइंड का यहाँ पे Check with the probable pun on rhyme. बेटा ये सारा इसका और hearts जो है with the pun on heart and heart as dear. Then as a commentators on Petrarch maintain that the deer in Caesar's royal forest for collars bearing a similar inscription. अब Renaissance commentators थे को उनका ये ख्याल था कि ये जो deer है ना सीजार के रॉयल फॉरेस्ट में वो हमें उसके गले में ना एक कॉलर होता था. और आप देखेंगे वाइट एंड सरे की पोएम के अंदर डियर जो है फीमेल डियर जिसे हार्ट भी कहते हैं एच ए आर टी ऊपर लिखा है हार्ट फीमेल डियर जो कि किसी के काबू में नहीं आती. तो ये दोनों ही अपने बिलव्ड को डियर के साथ कंपेयर करते हैं और डियर कौन सा जो कि सीजार. सीजार आपको पता है एक बादशाह का नाम था जो कि बहुत जालिम बादशाह था और जिसने बड़े कत्ल भी किए थे. ठीक है, बड़े खून बहाए थे सीजार ने. तो वो जो है सीजार के रॉयल फॉरेस्ट के अंदर जो वो डियर थी उसकी गर्दन में एक जिसे कहना चाहिए कॉलर होता था इंस्क्रिप्शन उसके ऊपर इंस्क्रिप्ट हुआ होता था और कहते हैं कि वो गोल्ड का होता था टू प्रिवेंट एनीवन फ्रॉम हंटिंग द एनिमल्स ताकि कोई भी उसके जंगल में एनिमल्स को हंट करने की कोशिश ना करे. द एल्यूजन रेजेस क्वेश्चंस अबाउट वाइट्स रिलेशन टू किंग हेनरी 8. अब ये जो allusions हैं इन्होंने कहा कि ये शायद किंग हेनरी 8 जो है उससे रिलेटेड कोई allusion है क्योंकि वाइट की जो पोइट्री है उसके अंदर बेटा आप डियर बहुत ज्यादा देखेंगे हिरन जिसे कहते हैं हिरनी, दूसरा जो है किंग सीजार. ठीक है, और तीसरा जो है उसमें थोड़ा सा कोर्टियल जो लव है उसकी थीम जरूर आएगी. बाकी रेनेसां जो है वो तो आपको पता ही रेनेसां ये सारे ही पॉइंट्स रेनेसां हैं जो क्लासिकल है. अच्छा आगे चलते हैं उसके बाद आर्म्स हेरल्ड इंसिग्निया शील्ड ऑफ प्रोटेक्शन ईक आल्सो. बेटा ये इनके सब वर्ड्स मीनिंग है ये जब आप लोग टेक्स्ट पढ़ेंगे तो आपको ये स्लाइड बड़ी काम आएंगी. फिर हेनरी हॉवर्ड है उसकी आगे ये दी हुई है क्या कहते हैं टेक्स्ट जो कि मैं फिर आपको जब टेक्स्ट पढ़ाऊंगी. अच्छा आगे बेटा थोड़ा सा कोर्टली लव के बारे में पढ़े स्लाइड नंबर 11 पे आते हैं. 11 ऑफ 11 पे कोर्टली लव देख लेते हैं क्या है. बेटी ये आपकी स्लाइड कंप्लीट हो गई है.
नेक्स्ट लेक्चर पे आते हैं हम अपने बेटा अपना अपना वो खोल लीजिएगा।